आज मैं ट्राई करने वाली हूँ वर्ड का ये स्पाइसीएस्ट चिप। तिकी मामला है रिस्की। अच्छा लग रहा है, बस मेरे कान कुछ सुनाई नहीं दे रहा और मेरे पैर सूड हो चुके हैं। हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल देसी गर्ल इन द सिटी। तो कैसे हैं आप सब? आई होप ऑल यू आर डूइंग फाइन। तो सबसे पहले तो आप मेरा टेबल देख के सोच होंगे कि कर क्या रही है लड़की। मतलब एक तरफ इसमें चॉकलेट स्प्रेड रखा है, दूध रखा है, ये टेबल पे क्या रख रखा है, फ़ोन रखा है और रेड टी शर्ट पहन रखी है। मतलब क्या ऐसा खतरनाक होने वाला है? हाँ, आज का चैलेंज बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाला है। मतलब मेरी ना 50-50 फीलिंग्स हैं। या तो मुझे लग रहा है मैं तो खा के मतलब स्वर्ग सिधारने वाली हूँ, या तो फिर मुझे लग रहा है कि नहीं, मतलब नॉर्मल ही होगा, ज़्यादा जितना मैंने सुना है वैसा कुछ नहीं होगा। तो है क्या मतलब ऐसा? चलो सस्पेंस को ज़्यादा ना बढ़ाते हैं। वैसे तो आपको थंबनेल और टाइटल से पता चल ही गया होगा कि है क्या। तो आज मैं ट्राई करने वाली हूँ वर्ड का ये स्पाइसीएस्ट चिप, जो कि है जोलो चिप। एंड मैंने बहुत सारे लोगों को ये खाते हुए देखा है और ऐसे सी करते हुए देखा है, मिर्ची वाली। तो लेट्स सी कि मैं खा सकती हूँ नहीं। मतलब वैसे तो मैं बहुत ज़्यादा मिर्ची खाती हूँ, लाइक आई ईट वेरी स्पाइसी फूड। खाने में मेरी 2 मिर्ची और साथ में मिर्ची का अचार तो रहता ही रहता है। और इतनी ज़्यादा मुझे मिर्ची पसंद है। वो जो बोलते हैं ना गोलगप्पे, वो बहुत सारी वीडियोस बनती हैं कि गोलगप्पे वाले भैया और मिर्ची डाल दो और मिर्ची डाल दो। आई एम वन ऑफ देम भैया, मतलब और मिर्ची डालो और मिर्ची डालो। मिर्ची मेरे को इतनी पसंद है। बट दिस इज वर्ड की स्पाइसीएस्ट मिर्ची से बना हुआ, आई गेस, जो कि है कैरोलिना और समथिंग, या कैरोलिना पेपर से बन रखा है ये। तो विच इज वर्ड्स स्पाइसीएस्ट मिर्ची। तो खा के देखते हैं। और इसका मतलब ना ये जो पैकेजिंग है ये भी काफ़ी क्रीपी सी है। लाइक लुक एट द बॉक्स पे ऐसे ये स्कल सा बन रखा है जिसमें लिखा है लास्ट डेडली चिप चैलेंज। अच्छा, और ऊपर जोलो चिप 1 ब्लैक डेडली चिप इनसाइड। मतलब देखते हैं कैसा होने वाला है। एंड दिस वीडियो इज गोइंग टू बी सिंगल स्टैटिक शॉट। मतलब इसके बाद अब मैं कुछ भी कट नहीं करने वाली हूँ। जो चलेगा वो एज इट इज़ ही चलेगा। इसके पहले मैं 3-4 रीटेक ले चुकी हूँ, जो कि मेरे को बहुत डर लग रहा था। बट नाउ दिस वीडियो फ्रॉम हियर ऑन इट्स गोइंग टू बी अ सिंगल स्टैटिक शॉट। तो मैं कुछ भी कट या रीटेक नहीं करने वाली हूँ, एज इट इज़ ही होगा सब कुछ। तो सबसे पहले मैं चैलेंज एक्सप्लेन कर देती हूँ, ठीक है? ये फ़ोन मेरा पता नहीं क्यों बजता रहता है बार बार। तो पहले मैं एक चैलेंज एक्सप्लेन कर देती हूँ, ठीक है? 1 मिनट। और इस पे पता है क्या लिख रखा है बॉक्स पे? एनी लास्ट वर्ड। अच्छा, मतलब इन्होंने सोच लिया है कि ये खा के मुझे यमराज जी लेने आने ही वाले हैं। तो डर लग रहा है। तो ये एक चिप है, इसके अंदर सिर्फ एक चिप, और दैट कॉस्टेड मी 199 रुपीज़। मतलब एक चिप की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। तो सबसे पहले तो इसको अच्छे से खोलते हैं ताकि ये कहीं से भी और से टूटे ना। हाँ, ओके। थोड़ा स्पाइसी है। और इस पे और पता है क्या लिख रखा है? क्रिएटेड फॉर द शेयर प्लेजर ऑफ इंटेंस हीट एंड पेन। मतलब पैसे भी हम दें और हीट भी हम सहें। चलो कोई ना, चैलेंज लिया तो करेंगे ही। और उस पे और पता है क्या क्या लिखा है? शॉर्ट टर्म लॉस ऑफ स्पीच। अच्छा, माउथ ऑन फायर, इम्पेयर्ड विजन फ्रॉम टीयर्स, एक्सट्रीम प्रोफेनिटी। अच्छा, अगर मैं ज़्यादा गालियाँ वालियाँ दे दूँ ना इस वीडियो में तो यूट्यूब वालों कॉपीराइट मत देना। एंड RIP। अच्छा, मतलब मेरे दिल की धड़कन अब जैसे जैसे मैं इसे खोल रही हूँ वैसे वैसे बढ़ रही है। बट जैसे वो किचन में तब मिर्चें भून रहे होते हैं ना, वैसी सी वो आती है ना, जैसे मिर्चें भून रहे होते हैं वैसी सी खुशबू बोल सकते हैं या कुछ भी बोल सकते हैं, फ्रेग्रेंस आती है। बिल्कुल वैसी ही फ्रेग्रेंस आ रही है। एंड
कितना प्यार से इसको फाड़ रही हूँ। ओह माय गॉड। सो दिस इज द चिप इनसाइड। और सबसे पहले तो इसमें जितना मतलब जितना चिप नहीं है ना, उससे ज़्यादा तो मसाला है। तो मैं मसाले के साथ ही ये चिप खाऊंगी। एंड लुक एट द चिप, मतलब इतना काला सा है यार। और ये 199 रुपीज़ का है। और मैं ये जो है वो मसाला भी खाने वाली हूँ, क्योंकि आई गेस जो मिर्ची है वो मसाले में ज़्यादा होएगी, चिप में तो सिर्फ इतनी मिर्ची नहीं होएगी। लेट्स सी। तो मैं मसाला भी साथ में ले रही हूँ। अब ये जो है इसमें बाकी ये सिर्फ मसाला है, तो मैं ये भी ख़त्म करूँगी। अरे यार फोकस कर लिया कर, हद है। और अब ये जो है इसमें सिर्फ मसाला है, तो ये मसाला भी मैं ख़त्म करूँगी। और चैलेंज पता है क्या है? तो मुझे इस चिप को खाना है, और चिप को खाने के बाद मेरे को 5 मिनट के लिए इसकी हीट को जो है वो फील करना है। तो मतलब जैसे मैं इसको खा लूँगी फिर मैं ये टाइमर चला दूँगी, एंड फिर 5 मिनट के लिए मुझे इसकी जो हीट है उसको देखते हैं फील करना है, हो पाता है या नहीं। बहुत डर लग रहा है। और मुझे सबसे ज़्यादा डर पता है कि मैं ये हाथ कहीं लगा ना लूँ, क्योंकि जो चीज़ के लिए मुझे बोला जाता है कि नहीं करनी है वो मैं ज़रूर करती हूँ। मतलब मम्मा बहुत गर्मी लग रही है। मेरा क्लिप दे दो। मेरे पैर सुन्न हो चुके हैं। मेरे पैर फील नहीं हो रहे मुझे। मुझे आंखों से पानी नहीं निकल रहा। जैसे मैंने बहुत सारे लोगों को देखकर टिश्यू दे देना अंदर से। मेरे को ऐसे लग रहा है बस मेरे कान
कुछ सुनाई नहीं दे रहा और मेरे पैर सुन हो चुके हैं। उसमें है टिश्यू, जो जो कुकर है, कुकर के अंदर। मेरे कान बंद हो गए। बहुत तेज है सच में। जैसे जैसे टाइम होता जा रहा है बर्निंग सेंसेशन कम हो गया है, बट आई कांट फील माई फीट। आई कांट फील माई फीट। आई कांट, मुझे मेरी टांगे फील ही नहीं हो रही हैं। और ये जो एरिया है ना, और पेट तक ऐसे लग रहा है मेरे पेट के अंदर किसी ने आग लगा दी है। मम्मा, मुझे बस ये डर लग रहा है, ये मैं हाथ आँखों पे ना लगा लूं। मेरे कान और नाक सब बंद हो गया। इतनी ज़्यादा मिर्ची जो खाते हैं ना उनको नहीं लगेगी, क्योंकि मैंने सुना है इंडिया में इससे भी ज़्यादा स्पाइसी है, बट ये भी स्पाइसी है। आई डोंट नो। They were true about one thing, short term of loss of speech, जो कि मेरा हो गया था। I wasn't able to speak 30 to 40 seconds. अभी जो है burning sensation बहुत हद तक कम हो चुका है, and I guess 20-30 seconds more left. But अब मेरा sensation इतना कम हो चुका है, burning sensation, that मैं और भी बियर कर सकती हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे को 5 मिनट में कुछ खाना ही खाना है। आई कैन स्टिल बियर कि नहीं हो जाएगा। 5 मिनट हो चुके हैं, बट नहीं, आई कैन डू इससे भी ज़्यादा। आई गेस जैसे मैंने लोगों को देखा है 1 या 2 मिनट में ऐसे बेहोश होते हुए, या बहुत ज़्यादा उनकी आंखों से पानी आता है, मेरे साथ ऐसे कुछ नहीं हुआ। मेरी आंखों पे बिल्कुल पानी नहीं आया है। ऑब्वियसली तुम मिर्ची खाते हो तो नाक तुम्हारा बहता है, तो मेरे साथ भी थोड़ा रनिंग नोज हो रखा है, दैट्स ऑल। और पेट में थोड़ा सा हल्का सा बर्निंग सेंसेशन रह गया। अब गले से जो पहले लग रहा था ना, जैसे हम मिर्ची खाते हैं और आफ्टर टेस्ट में मिर्ची आती है, वैसा था, बट इट्स मोर देन 5 मिनट। हम इंडियंस अच्छे से इसको खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि वी कांट। बहुत ज़्यादा मिर्ची है। शुरू में मुझे फॉर 2 मिनट्स आई गेस बहुत ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन था, बहुत ज़्यादा मिर्ची लग थी, बट अब मुझे कुछ भी नहीं हो रहा। मुझे नॉर्मल लग रहा है, सच्ची में वो नॉर्मल लग रहा है। बट फॉर 2 मिनट्स I wasn't able to feel my body. मेरे को बॉडी का एक भी पार्ट फील नहीं हो रहा था, और ये वाली चीज़ बहुत ज़्यादा बर्न कर रही थी। बट नाउ आई एम कम्प्लीटली फाइन। मतलब आई एम इतना फाइन कि मैं ये आई हैव दिस हर्शीज का वो कोको स्प्रेड। अगर मैं ये ना भी खाऊं, और मैंने ऐसा सुना था बहुत सारे लोग दूध रखते हैं क्योंकि ठंडा दूध जो है वो थोड़ा तुम्हें बर्निंग सेंसेशन कम करता है, बट नाउ आई एम कम्प्लीटली फाइन। मतलब मैं इसके बिना भी रह सकती हूँ, मेरे को इतना ज़्यादा फील नहीं हो रहा अब। बट फॉर 2 मिनट्स मुझे ऐसा लगा था कि मैं मर जाऊंगी। वाह, आई एम सो प्राउड ऑफ माई सेल्फ पारुल। वाह, मेरे में पेशेंस लेवल बहुत है, मैं बहुत ज़्यादा पेशेंस हूँ सच में। बट नाउ आई हैव
7 मिनट्स हो चुके हैं, इवन 8 मिनट्स। वाओ पारुल, आई गेस मैंने एक नया चैलेंज शुरू कर दिया है कि भाई 8 मिनट के लिए रख के बताओ। आई कैन होल्ड इट फॉर 10 और आई गेस पूरी रात भी मैं बिना पानी या ये चॉकलेट वगैरह के रह सकती हूँ। हम इंडियंस के लिए इट्स नॉट स्पाइसी, मतलब इंडियन पैलेट के हिसाब से इट्स नॉट स्पाइसी एट ऑल। 2 मिनट के लिए आपको लगेगा, वो आप कोई भी मिर्ची खा लो, नॉर्मल आप हरी मिर्च भी खा लो तो भी आपको लगेगा, बट उसके बाद ऐसा सीसी वाली हालत यू कैन सी मेरी तो बिल्कुल नहीं हुई। एंड आई एम क्वाइट ओके नाउ। वाओ मतलब आई हैव सेट अ न्यू चैलेंज लिमिट। अगर कोई इसको 10 सेकेंड्स के लिए, लेट्स डू वन थिंग, 8 सेकेंड्स के लिए कोई होल्ड कर सकता है तो मुझे टैग ज़रूर करना, ओके? मतलब वाओ पारुल, सो प्राउड ऑफ माई सेल्फ। वर्ल्ड का स्पाइसीएस्ट चिप एंड आई होल्ड इट फॉर लाइक मोर देन 8 मिनट्स, इसकी बर्निंग सेंसेशन को। वाओ, आई डोंट नो व्हाई पीपल फील इतना बर्निंग सेंसेशन, क्योंकि शायद वो इतनी मिर्ची नहीं खाते। एज आई टोल्ड इन द बिगिनिंग कि मैं बहुत ज़्यादा मिर्ची खाती हूँ। 2 मिर्ची मेरे खाने में होते ही होते हैं। अब तो चलो कुछ खा लेते हैं, तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं। अगर मैं थोड़ा सा पानी पी लूँ ना, वो जो मेरा बर्निंग सेंसेशन है वो भी चला जाएगा। मतलब मुझे इसकी एक्चुअली इस टाइम बिल्कुल नीड नहीं है कि जितना मैं सोच रही थी कि पता नहीं। मैं ना उसके पहले ये भी सोच रही थी कि मुझे चॉकलेट्स ले आनी चाहिए, आइसक्रीम ले आनी चाहिए, कुछ होना चाहिए, ये ना हो जाए, बट लिटरली मुझे कुछ भी नहीं हो रहा, 1% भी कुछ नहीं हो रहा। और मैंने 9 मिनट के लिए चैलेंज होल्ड कर दिया है कि चलो 9 मिनट के लिए नई लिमिट सेट कर देते हैं। अगर इफ़ someone out there, if you can hold this challenge more than 8 minutes now, just tag me on my Instagram handle. Let's raise the limit now. मतलब हम इंडियंस के लिए it's not difficult, सच में it's not difficult। और मैं कितना ज़्यादा बोलती हूँ। And here is the chocolate spread, जो कि मुझे खाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, but still, you know, to treat myself to doing such a brave thing। अब 10 मिनट भी होने वाले हैं, चलो मैं 10 मिनट के लिए होल्ड कर लेती हूँ। मतलब मुझे वीडियो लंबी बनानी होती है चाहे कुछ भी हो जाए, है ना? 45, 43 मुझे उल्टा दिख रहा है। अच्छा 40 वो उल्टा चल रहा है। 49 ये क्या हो रहा है? अच्छा ये 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये Oh my God! Wow! और 10 मिनट में बंद भी हो गया। हाँ So guys, I hope you have liked this video। मतलब कोई ये जोलो चिप चैलेंज करके इतना हंस रहा होगा ना, इतना खुश होगा, इतना स्माइलिंग फेस होगा उसका, मुझे तो नहीं लगता। मतलब कौन ही होगा वो ऐसा। एनी लास्ट वर्ड? इतने में कितना वर्ड बोल चुकी हूँ इसके बाद। एनी लास्ट वर्ड तो इन्होंने ऐसे लिख रखा था इस पे। वाह, इससे भी ज़्यादा मिर्ची मैं खा सकती हूँ। आई गेस मैं 2 खा सकती हूँ। जितना मैं ब्रेव बन रही हूँ ना अपने आप को, उतनी हो नहीं। That's all guys, so I hope you have enjoyed this video. I enjoyed it a lot। मतलब world's spiciest chip was nothing। मतलब for Indians I guess it's nothing। And also one more thing, I don't know if it's the same जोलो चिप जो वो इंडिया में पैकेजिंग भेजते हैं और वो बाहर भी पैकेजिंग भेजते हैं, बट आई गेस जो एशिया में कंट्रीज आती है ना, उनके लिए दे हैव दिस जोलो चिप। लेकिन जो बाहर लाइक यूके या यूएस के मैंने जितने भी लोगों को चैलेंज करते हुए देखा है ना, तो उनके चिप का नाम जोलो चिप नहीं होता, उनके चिप का नाम होता है कुछ पैक्वी, पता नहीं क्या, हाउ दे स्पेल इट, बट वो होता है इनके चिप का नाम। बट या जैसा भी है, बट फॉर इंडियन पैलेट, फॉर पीपल हु ईट स्पाइसी, उनके लिए ये चैलेंज आई गेस दे कैन ईट मोर देन 1 यू नो जोलो चिप। उनके लिए ये कुछ भी नहीं है। बट या I hope you have enjoyed this video, and if you do, just give this video a big thumbs up and subscribe to my channel। Share this video with your friends। Do such challenge, मतलब
जोलो चिप चैलेंज करो यार, क्या करोगे ज़िंदगी में, जोलो चिप चैलेंज करो. और tag me on my Instagram if you are doing this challenge and you can tag Jolo Chip as well. मतलब ऐसा बोलते हैं कि they will repost your story on their page, कुछ ऐसा करके, तो you can also tag them. But I hope you have enjoyed watching this video, and if you want me to make such more videos, do let me know in the comment section below. I will love to do it for you guys, and subscribe to my channel. और उसके साथ तो एक छोटा सा बेल आइकन है ना, उसे भी प्रेस कर देना, so that you will get notified every time whenever I post a new video. And maybe soon I will come with some more spicy food videos. So stay tuned and bye bye.